भारत विकास परिषद मीन विवेकानंद सुजानपुर के तरफो लाला लाजपत राय सीनियर सैकंड स्कूल सुजानपुर विखे मेडिकल चेकअप कैंप लगाया गया स्कैंप इस कैप ਸੋ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਜਾਂਚ ਕਰਕੇ ਦਵਾਈਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਆਰਿਆ ਹਸਪਤਾਲ ਤੋਂ ਡਾਕਟਰ ਅਭਿਸ਼ੇਕ ਮਹਾਜਨ ਨੇ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਪੇਟ ਅਤੇ ਜਿਗਰ ਦੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਬਚਾਇਆ ਅਤੇ ਲਾਜ਼ਮੰਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੀਆਂ ਗਲਤ ਆਦਤਾਂ ਅਤੇ ਅਨਿਯਮਿਤ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਰੁਟੀਨ ਕਾਰਨ ਪੇਟ ਅਤੇ ਜਿਗਰ ਦੇ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਵੱਧ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ ਬਚਣ ਦੇ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੰਤੁਲਿਤ ਪੋਸ਼ਣ ਕਰੀਏ ਤੇ ਫਾਸਟ ਫੂਡ ਅਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਲੇ ਭੋਜਨ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਪਰਹੇਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤੇ ਨਿਯਮਿਤ ਤੌਰ ਤੇ ਕਸਰਤ ਵੀ ਕਰੀਏ गल बात कर लेने डॉक्टर तस्वीर किस तरह कैंप जो लगाया गया उनके बारे हम यही कह देते हैं कि डॉक्टर भारत भूषण जी आर्य हॉस्पिटल वाले और उनके बेटे और बहू के सहयोग से जो ये कैंप लगाए जा रहे हैं एक तो शहर वासियों को इसका बहुत ही फायदा मिल रहा है वो शर्त है कि वो हाँ जहां कोई पेट या लीवर की उनके प्रार्थना होती उन्हें फ्रहानकोट जाना पड़ता था इनके सहयोग से उन्हें अब पठानक समस्या भी दूर हो जाएगी और इन कैंपों से उन्हें अपने स्वास्थ्य के बारे जागरूक किया जा जाता है हमारे डॉक्टर रवि साहब अभी, अभी महाजन पिछले दिनों उन्होंने एक गाँव में चार पाँच गाँव कवर किए उनकी धर्मपत्नी डॉक्टर श्रद्धा श्रद्धा महाजन ने बहुत ही मेहनत से उन औरतों को चेकअप किया जिनका ब्लड ब्लड की कमी बहुत कमी महसूस हो रही तकरीबन सात सात ग्राम के करीब बराधा हमने चार कैंप लगातार था चार महीनों में गाँव कैंप लगाकर उन औरतों को ब्लड में उनको तो ब्लड नौ दस के करीब लाया गया इसके लिए हम आर्य हॉस्पिटल और उनके मालक डॉक्टर भारत भूषण उनके बेटे के बहुत धन्यवाद करते हैं और इनसे और शहर वासियों से अनुरोध करते हैं कि उन्हें जब भी कोई पेट की बीमारी या प्रॉब्लम लीवर की प्रॉब्लम आए तो कृपया आर्य अस्पताल में कंसल्ट करें वहाँ हमारे डॉक्टर उनका अच्छी तरह से ध्यान करते हैं अच्छी तरह से स्वास्थ्य की जांच करके उन्हें ठीक दवाई देते हैं कृपया पठानकोट जाने से बचने के बजाय अपने शहर में ही अपनी समस्या को दूर करने के लिए हम उन्हें प्रार्थना करते हैं अंत में हम डॉक्टर साहब का उनके परिवार का बहुत धन्यवाद करते हैं कि जब भी हमें जरूरत पड़ती है तो वह हमें सहयोग के लिए कह जाते हैं हमारे पिछले जो चार ग्रहण से तकरीबन दो सौ सौ दो सौ से लेकर सवा दो सौ तक लेडीज खासकर औरतों का कर पाती आज कैंप भी चल रहा है मेरे ख्याल में जहाँ साठ भारत विकास परिषद सुजानपुर वालों एक मेडिकल कैंप का ऑर्गेनाइजेशन किया जा, जा रहा है जो डॉक्टर भारत भूषण और उनके सपुत्र डॉक्टर अभिषेक महाजन जो कि डी एम गस्टू एंट्रियोलॉजिस्ट है और एक्सपोर्टिस्ट और डी एम सी कम करके आए हैं और शहर वास्ते बहुत ही वीड्डी एक उपलब्धि है कि डॉक्टर साहब का फ्यूचर अगर करियर देखना चाहते तो बाहर बहुत बड़ा करियर से इन वास्ते अभिषेक जी वास्ते लेकिन इन्होंने ये सुजानपुर जम जंबल ने इन्होंने इतों की सेवा भाव के नाल इतने आगे लोगों की सेवा करने बारे सोचा और साढ़े वास्ते बड़ी वीड् उपलब्धि है कि साढ़े इलाके पेट नै खास करके क्योंकि जिन्नी बीमारियाँ ज़्यादातर पेट तो ही शुरू होंगे ਔਰ ਪਠਾਨਕੋਟ ਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਸੀਗਾ ਬੜੇ ਮਹਿੰਗੇ ਇਲਾਜ ਹੁੰਦੇ ਆ ਪੇਟ ਦੇ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਲੀਵਰ ਗੈਸਟ੍ਰਿਕ ਔਰ ਪੇਟ ਦੀ ਸਾਰੀ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਸੁਝਾਅ ਉਹ ਔਰ ਆਸ-ਪਾਸ ਦੀ ਜਨਤਾ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਪੁਰਾਣੇ ਹਰਿਆ ਹਸਪੀਟਲ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਪਰਿਵਾਰ ਭਾਰਤੀ ਕਸਪਰੀਸ਼ਦ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਤੋਂ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੱਲਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸੇਵਾ ਭਾਵ ਦੇ ਤਹਿਤ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਔਰ ਬੜਾ ਪੁਰਾਣਾ ਕਿੱਦਾਂ ਹੈ और सुजानपुर और आस पास की जनता वास्ते बहुत हर्ष की गल है कि डॉक्टर साहब अपनी सेवाएं इतनी दे रहे हैं और मैं डॉक्टर का बहुत बहुत धनवाद कराँगा इस तरह सुजानपुर की जनता को तो प्यार और तो सेवावान मिलती रहे नमस्कार मैं डॉक्टर अभिषेक महाजन आर्या हॉस्पिटल सुजानपुर तो असी भारत विकास परिषद ने मिलकर कैंप लगाया फ्री हैल्थ चेकअप कैंप लगाया अजे तक अभी सत्तु पेशेंट देखे ने तो असर आशा करते हैं कि कैंप का सजावे वास्तव थोड़ा बहुत फायदा होगा सब तो पहले तो सुझाव यही होता है कि जो कोई बंदा कोई मोटा है और पेट चाहता है उन्होंने तो वजन घट करा चाहिए सैर जिम सब कुछ करके अपना वजन घट कराया जाए रोटी पर फोकस किया जाए ज़्यादा चावल मिठा नहीं खाद उस तो भी जिस पेशेंट शुगर का पेशेंट है शुगर कंट्रोल प्रोपर की जाए इस कारण बड़े कारण होंगे रेवर के टीम मेजर करण रजनाना लिमिटेड जाया सकता है पर देखिए अगर नॉर्मल प्रॉब्लम लोकल ਵਿੱਚ ગેਸਟ੍ਰਿਕ ਵੀ کافی ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਉਹ ਖਾਨ ਪੀਣ ਨਾਲ ਜਿਆਦਾ ਗੰਦਾ ਖਾਨ ਪੀਣ ਇਨ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਖਾਨ ਪੀਣ ਨਾਲ ਗੰਦੀ ਜਿਆਦਾ ਇਸ ਕਰਨੇ ਕਿ ਅੰਡੈਸਟ੍ਰੈਟਿਕ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਚੁੱਕੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਸਰ ਕਿਨੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਜਿਹਦੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਚੈੱਕ ਅਪ ਪਹੁੰਚ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤੱਕ ਜੀ 50 ਤੋਂ 60 ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਦੇਖ ਲਏ ਨੇ ਕਿਧਰ ਚੱਲ ਕੈਂਪ ਇੱਕ ਕੈਂਪ ਹੀ ਹੋਇਆ ਤੱਕ ਆਪਰ ਪਰਸਨ ਹਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਸੈਨੀਟਰੀ ਰਿਪੋਰਟ